जिसके बिना दिल चैन न पाए, जिसका चेहरा आँखों से दूर न जाए। सच्चे प्यार में अक्सर यही होता है, जिसको भी चाहते हैं हर तरफ वही नज़र आए। मैं तुम्हारे बिना एक पल भी रह नहीं सकता, मैं तुमसे बिछड़ने का दर्द सह नहीं सकता। तुम मुझे छोड़कर एक पल के लिए भी मत जाना, क्योंकि तुम्हारे अलावा मैं किसी को अपना कह नहीं सकता।